हाँ जी, मिरंजानी पे सारे एक दफ़ा देख लें। ये है जी मिरंजानी ट्रैक, पहला व्लॉग नथिया गली का मिरंजानी ट्रैक। बॉयज सीन कुछ ऐसे हैं कि फुल बारिश आ रहे हैं, बारिश ओवरहेड है और हम बहुत लेट निकले हैं। टाइम इज़ 3:15 एंड लेट्स सी व्हाट हैपेंस। लेट्स गो बॉयज, हम ट्रैक पे हैं, आधा घंटा हो गया। दिस इज़ द व्यू। ये हमारे जैन भाई हैं, हमारे सीनियर। बहुत ज़बरदस्त है ये जैन भाई। मौसम तो ऐसा लग रहा है दिल गार्डन गार्डन हो रहा है, बहुत मजा आ रही है। लव यू शान भाई। लव यू शान भाई। हेलो बॉयज, 45 minutes into the track, my friend there हसीब। Guys, enjoying 45 minutes and we are on the track. This is my friend हसीब, हम नाम है हम दोनों। हम लोग शारा वैली में रहते हैं और सब्सक्राइब कर दें, सब्सक्राइब कर दें, लाइक कर दें और शेयर। थैंक यू। और बेल आइकन पे भी क्लिक करें। बाय बाय। इस 1 घंटा हो गया ट्रैक पे और हम ये पहुंचे हैं। जैन भाई पिक्चर का कह रहे हैं, चलो पिक्चर। हेलो गाइस अगेन। अब हमें हो गया है कोई आधे से ज़्यादा कर दिया है। दोस्त मेरे और पीछे रह गए हैं, वो आ रहे हैं। एंड यू नो कहते हैं हाथी गुजरता है तुम दंग करती है, वही वाला चक्कर है बॉयज़। लेकिन बहुत सेट है बॉयज़ एंड गर्ल्स, करो मज़े करो। एंड नेक्स्ट अपडेट, One eternity later. हेलो गाइस, आई एम बैक। टाइम देख सकते हैं आप, इट्स लाइक 3 बजे शुरू की थी और ये टाइम हो गया है और ऑलमोस्ट 15 to 20% लेफ्ट। थक गया हूँ, आदत नहीं है, इतना लंबा ट्रैक बड़ी दफ़ा किया हो। स्वेट एंड टीयर्स मैन, टीयर्स। ये देखो गाइस, इसी के लिए तो हम ऊपर आए हैं, इस व्यू के लिए। एंड थोड़ी थोड़ी बारिश भी हो रही है। मेन मज़ा है बारिश का, मतलब बारिश हो रही है, बारिश हो रही है। चेक दैट व्यू मैन, चेक दैट व्यू, चेक दिस व्यू डूड। ये चेक करें यार, इट्स अमेजिंग दिस व्यू। Meanwhile, खतरों के खिलाड़ी ऑटो का डिटूर, छोटे से जा रहा हूँ। एक बंदे की जगह ज़्यादा लोग इधर से आते नहीं हैं। सो इट्स लेट्स चेक इट आउट। ये ज़्यादा स्टीप है बट द थिंग इज कि जल्दी पहुँच जाएंगे यार, और जल्दी चाहिए। ऑलरेडी हमारे बॉयज़ ऊपर। बॉयज़ कितना रह गए, कितना रह गए ये बार? हाँ जी, अल्लाह अकबर। अस्सलाम वालेकुम गाइस, हम ऑलमोस्ट स्टीप मेडो पे पहुंच गए हैं और टॉप का ऑलमोस्ट यार मोस्टली आई थिंक 2-3 मिनट की और रह गई, फिर टॉप आ जाएगा। सो आखिरकार स्टडी में रेस एंड कर रहे हैं।
Thousands of tears later. हाँ जी, आखिरी ये आ गया जी खंबा, तारीखी खंबा। This is the view. टॉप आ गया and we have reached. Boys, आखिरकार पहुंच गए हम and this is the view. 2 घंटे हमने किया इसके लिए। Wave Beats Music. गाइस ये दूसरी पीक है, हमने ऊपर कर लिया था, हमने कहा ये भी चेक करें, यहाँ से व्यू आउटस्टैंडिंग है, चेक। बॉयज 2 घंटे की ट्रैक के बाद एंड गर्ल्स हम रास्ते में जा रहे हैं, आखिरी रास्ता। उसके बाद अब वापस होटल में जाएंगे और होटल रूम मैंने भी आपको दिखाया नहीं, दिखाऊंगा। दिस इज़ द व्यू एंड दिस ऑलमोस्ट सनसेट हो गया है। कीप राइडिंग डूड्स, बाय। Very next evening. Wave Beats Music. Wave Beats Music. But I'm just getting started. My eyes on the target. Nah, nah. You're the better one, still king of best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see.